You sit inside a wiring. Hey guys, hi. This is Abhishek, Master Teacher of Physics at Vedantu. How is everyone doing, guys? How is going on? Is everyone fine? आज का दिन कैसा गया? सही गया? Hi guys, hi Lakshmi. क्या बात है? Vedantu ji start कर दिया Lakshmi ji ने. क्या बात है? Kanishka ji, hi. What's up? Thank you so much, Anshul. I am also ready for one amazing session again. Kya baat hai. Thank you so much, guys. You guys are so positive again today. It's lovely to see each and everyone here. Hi, Ranita. Samrinjay ji, namaste. Welcome to the session. Hi, Kanishka ji. Kya baat hai. Aap kaisi ho? Kya baat hai. Hi, Priyanshu ji. Namaste. Hi, gamer. Okay, so I could see a lot of regular students right now. Congratulations, guys. Thank you so much. Kya baat hai, Sangam ji. Hi. Sab badhiya. Bhageshri, Rachit, Sapna. Theek hai, chalo, theek hai. So thank you so much, guys, for joining this session as well. It's been an amazing journey till now. And Kinematics has been our rock star in all the YouTube videos till now. Thank you so much, guys. Thank you so much. It is going on really well than the units and dimensions. I'm pretty sure ki the furthermore sessions are also going to be amazing. So if you guys have been liking all the things which entire Vedantu team is doing for you, my dear students, please hit that like button for all the videos, whichever you love it the most. And also start sharing it on your Facebook and on all your social platforms if you guys are a part of. And do not forget to subscribe that button and also hit that bell icon to get notified every time we launch an amazing video. I know many of you guys might have already done it. I'm pretty sure about that. Thank you so much, guys. Thank you so much. With that, let's start the session with an amazing quote in our mind. Today's quote says one very interesting thing. Life doesn't require that we be the best, only that we try our best. I'm pretty sure ki abhi sab log ye soch rahe honge ki sir aaj to hame best banna hai, hame JEE mein best banna hai, hame JEE advanced mein banna hai, NEET mein banna hai, AIIMS banna hai, sab jagah hame best banna hai. Wo alag baat hai yaar. Best tabhi hoge jab apna maximum aap log doge to the life, to all these examinations. And I'm pretty sure ki every one of you guys here actually wo cheez kar raha hai. करेक्ट. तो इसी बात को याद रखना. अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या करने वाले आज. ठीक है, तो हमने पिछले सेशन में 1D का ऑलमोस्ट खत्म कर दिया है एंड वी स्टार्टेड एक्सेलरेशन. एक्सेलरेशन में हॉरिजॉन्टल मोशन में हमने कर दिया था स्टॉपिक डिस्टेंस, डिस्टेंस एट द nth सेकंड और आल्सो हमने कर दिया था इन द प्रीवियस सेशन. इट वाज कंप्लीटली डेडिकेटेड टू JEE एडवांस, JEE मेंस, नीट, एम, सारे क्वेश्चंस हमने कर लिए थे ऑलमोस्ट सारे टाइप्स के. और भी हम करेंगे जब हम इसका रिविजन करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, तब भी हम बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे इस टॉपिक से. लेकिन अब बारी आ गई है नेक्स्ट टॉपिक की, विच इज वन ऑफ माई फेवरेट टॉपिक्स, विच हैज बीन कंटिन्यूड फ्रॉम द 9th स्टैंडर्ड इटसेल्फ. For you is nothing else but vertical motion. तो vertical motion आज हम करना start करेंगे और जैसे vertical motion के सारे types of question खत्म हो जाते हैं, we'll move on to 2D of kinematics. लेकिन आज vertical motion जो एक ऐसा topic है which comes in JEE mains as well as advanced. तो today the focus will be on JEE mains, providing questions of all the different varieties. ठीक है, तो याद रखना guys. तो हम आगे बढ़ते हैं. लेकिन बिफोर आई गो फॉरवर्ड फॉर द वर्टिकल मोशन, आई हैव वन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग. ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जो हमने 9th से यहां पे हमें यूटिलाइज करनी है. तो ये जो 9th वाले स्टैंडर्ड के जो भी क्वेश्चंस थे ना, जो भी हमने पढ़ा है वहां पे, एक बार क्विकली रिकैप करते हैं और उसको रिकैप करेंगे विद द हेल्प ऑफ अ क्विज टाइम. तो ठीक है गाइस, हाउ मेनी ऑफ यू गाइस आर रेडी फॉर द क्विज, अ वेरी स्मॉल क्विज राइट नाउ विच कंटेन्स ओनली 4 क्वेश्चंस. गेट रेडी. हाउ मेनी ऑफ यू गाइस आर रेडी? आई नो राइट रचित जी, एग्जैक्टली. बल्ले बल्ले, सब लोग रेडी है? विधि रेडी है? क्या बात है, सुप्रिया रेडी है? अंशुल, आज रिलेटिव वेलोसिटी का एक छोटा सा भाग होगा एंड हम रिलेटिव वेलोसिटी आगे जाके करेंगे भी. सब रेडी है? क्या बात है, बहुत बढ़िया गाइस, कांग्रेचुलेशंस. लेट मी सी हु गिव्स मी द करेक्ट आंसर द फर्स्ट फॉर एवरी क्वेश्चन आई एम गोइंग टू आस्क. सो द टॉपर्स गेट रेडी. क्वेश्चन नंबर 1 ऑन योर स्क्रीन, वेरी सिंपल क्वेश्चन. अपवर्ड डायरेक्शन इज टेकन एज डैश एंड डाउनवर्ड एज डैश, ए बी सी और डी. Even me, Tanya. Today there is one interesting question on relative velocity. We'll talk about that. A, B, C, or D. Tanya कह रही है B. Renu कह रही है B. Lakshmi कह रही है C. Okay. The first person to give me the correct answer was Lakshmi. Lakshmi ji, congratulations. क्या बात है Lakshmi ji? एक neat student हमें सही answer दे रही है. क्या बात है? बहुत बढ़िया Lakshmi. Congratulations. So Lakshmi was the first person to give me the correct answer. According to the convention, जो हम फॉलो करेंगे और जो एनसीईआरटी और सीबीएसई फॉलो करता है, इवन इन JEE मेंस एंड JEE एडवांस्ड, इट इज एडवाइज्ड टू गो थ्रू दिस पर्टिकुलर थिंग दैट ऑल द अपवर्ड मोशंस हैज टेकन एज पॉजिटिव एंड द डाउनवर्ड डायरेक्शंस आर टेकन एज नेगेटिव. नाउ इफ यू आस्क मी सर, इफ आई गो द ऑप्शन बी वे,
मैं ऊपर को नेगेटिव लूंगा, नीचे पॉजिटिव लूंगा, आई विल बी लाइक बिल्कुल यार, देयर इज नो डाउट्स इन दैट, आप सही हो, मैं भी सही हूं, तो हम दोनों में से कोई भी दोनों चीज ले सकती है, लेकिन हम सेशंस में इसको फॉलो करेंगे बस। आपको दूसरा फॉलो करना आप कर सकते हो, जो भी आपको इजी लगता है आप वो चीज कर सकते हो, उसमें कोई डाउट नहीं, कोई आपको रोकेगा नहीं, ठीक है, इस बात को याद रखना। क्वेश्चन टू ऑन योर स्क्रीन राइट नाउ, मचाओ। जी ऑन एन ऑब्जेक्ट ड्यूरिंग इट्स अपवर्ड मोशन इज टेकन एज पॉजिटिव और नेगेटिव, क्या बात है बताओ इसका आंसर। यशदीप जी क्या बात है, आप आज भी हो यशदीप जी, नमस्ते। तानिया गोज फॉर बी, गुड। सो तानिया इज द फर्स्ट पर्सन गिव्स द राइट आंसर टुडे, आज तो लड़कियां मचा रही हैं। तानिया गिव्स द करेक्ट आंसर, इट इज डेफिनेटली नेगेटिव। वी टेक द जी एज नेगेटिव फॉर एन अपवर्ड मूविंग ऑब्जेक्ट, फॉर अ डाउनवर्ड मूविंग ऑब्जेक्ट वी टेक इट एज पॉजिटिव, क्योंकि जब डाउनवर्ड आएगा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और जी दोनों का डायरेक्शन डाउनवर्ड होगा, तो फिर डाउनवर्ड में नेगेटिव की मतलब बनती नहीं है, दोनों एक ही डायरेक्शन में, तो हम उसको लेंगे पॉजिटिव। कांग्रेचुलेशंस गाइस, वेरी वेल डन, बहुत ही बढ़िया। छोटा सा रिकैप फॉर द कॉन्सेप्ट ऑफ जी, लेट मी गो ऑन टू क्वेश्चन नंबर सी राइट नाउ। ओके लेट्स गो गाइस, द स्पीड ऑफ द बॉल विल बी डैश एट अ पर्टिकुलर हाइट फॉर गोइंग अप और कमिंग डाउन। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने एक हाइट बोल दिया 20 मीटर, मैंने बॉल को फेंका, अब ये बॉल जब 20 मीटर को ऐसे क्रॉस करेगा और जब वापस आके ऐसे क्रॉस करेगा 20 मीटर की हाइट को, तब क्या वो सेम रहेगा या डिफरेंट रहेगा? क्या बात है, बहुत बढ़िया। ओके दिस टाइम द चैट्स वेंट सो फास्ट आई कुडंट इवन लुक इनटू किसने सही आंसर दिया, लेकिन बहुत बढ़िया गाइस, कांग्रेचुलेशंस। अ लॉट ऑफ यू गाइस आर गोइंग फॉर ऑप्शन ए व्हिच इज द राइट आंसर, दैट मींस सेम। आई वॉन्ट एवरी वन टू अंडरस्टैंड द सिग्निफिकेंस ऑफ दिस क्वेश्चन राइट नाउ। एक और अच्छे से समझ लो, इमेजिन करो कि मेरे हाथ में पेन है, पेन को मैंने ऐसे ऊपर फेंका, करेक्ट। अब पेन को जब मैंने ऊपर फेंका, पेन गया ऊपर, फिर एक मैक्सिमम हाइट पहुंचा और उसके बाद यहां पे नीचे आया, तो इमेजिन करो अगर ये 20 मीटर का हाइट है, इफ आई वाज एबल टू थ्रो द पेन 20 मीटर्स अबो, इट क्रॉस दिस पर्टिकुलर पॉइंट, दिस पर्टिकुलर हाइट, फर्स्ट हियर देन सेकेंड हियर, करेक्ट। सेम हाइट को दो बार उसने क्रॉस किया, दोनों टाइम जब वो पेन उस हाइट को क्रॉस करेगा, योर वेलोसिटी इज गोइंग टू बी दी सेम। दैट इज वन इंपॉर्टेंट थिंग विच यू नीड टू अंडरस्टैंड। अगर यहां पे वेलोसिटी आपका 10 मीटर पर सेकेंड पेन का, जब ऊपर फेंका मैंने, जब वो मैक्सिमम हाइट रीच करके वापस आएगा, इस हाइट पे उसका स्पीड सेम रहेगा। क्या सेम रहेगा? स्पीड सेम रहेगा। ऑब्वियसली वेलोसिटी डिफरेंट हो जाएगी क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो चुका है, लेकिन स्पीड आपका सेम रहेगा, इसको ध्यान में रखना। मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 4 एंड द फाइनल क्वेश्चन, देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं। और अब गया ये, कम ऑन गाइस, द टाइम टू गो अप अ हाइट एच एंड कम डाउन फ्रॉम द सेम हाइट एच इज सेम और डिफरेंट, क्या लगता है आपको? आई नो राइट अच्छी, एग्जैक्टली जितेंद्र, क्या बात है, जितेंद्र वॉज द फर्स्ट पर्सन हु गिव्स द राइट आंसर। फाइनली एक लड़के ने आंसर दिया, जितेंद्र थैंक यू हमारा नाम रखने के लिए, इतनी देर लड़कियां मचा रही थी, अब जितेंद्र ने सही आंसर दिया। जितेंद्र क्या बात है, बहुत बढ़िया, आई एम रियली प्राउड, एंड द करेक्ट आंसर कम्स आउट टू बी इट इज द सेम। यानी कि अगर मैंने ये पेन को ऊपर फेंका, जब ये पेन जाता है ऊपर, हे भगवान, जब ये पेन ऊपर जाता है, हाँ यस, सो व्हेन दिस पेन गोज अप विद एन इनिशियल वेलोसिटी यू, जो भी है यू पे ऊपर जा रहा है, द टोटल टाइम टेकन बाई द पेन टू गो अपवर्ड, इफ आई टेक इट एज T1, यहां से जब वो वापस आता है, एंड इफ आई टेक दिस टाइम एज T2, यानी कि नीचे आने का टाइम, ऊपर जाने वाले टाइम को हम क्या बोलते हैं? टाइम ऑफ एसेंड, इसको बोलते हैं हम टाइम ऑफ एसेंड, और नीचे वाले टाइम को क्या बोलते हैं? टाइम ऑफ डिसेंड, याद रखना इसको। नाउ दिस टाइम ऑफ एसेंड एंड द टाइम ऑफ डिसेंड आर गोइंग टू बी इक्वल, इसको याद रखना हमेशा, ठीक है। ऊपर जाने वाला टाइम और नीचे जाने वाला टाइम सेम रहेगा, कंसिडरिंग जीरो एयर रेजिस्टेंस, ठीक है। तो अगर ये 3 सेकेंड है, ये भी 3 सेकेंड होगा, इसको याद रखना। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको याद रखनी है, ठीक है, कूल, ओके, ऑसमली वेल डन गाइस, क्या बात है, बहुत बढ़िया, सही किया। आई वॉन्ट एवरी वन टू गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर ईच अदर, एवरी वन डिड अ ग्रेट जॉब, रियली वेल डन। एक बार तालियां हो जाए, उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आई एम होपिंग दैट अ लॉट ऑफ यू गाइस हैव अंडरस्टूड समथिंग, क्या बात है। जितेंद्र इतनी देर नहीं था, अरे कोई बात नहीं जितेंद्र, आपने सही किया, थैंक यू तानिया, नो प्रॉब्लम, आई नो जितेंद्र, लेकिन आपने सही किया इसका आंसर, ठीक है। बट सर टाइम विल बी लेस व्हेन इट विल कम डाउन विद दी, इट विल बी मोर एयर रेजिस्टेंस, बट विद दी इट्स एन अजम्पशन, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स है यार, क्यों अप्लाई करना है, द कन्वेंशन सेज दैट टाइम सेम रहेगा, इसको सेम ही कंसिडर करते हैं।
ठीक है विधि, कूल, थैंक यू सो मच गाइस, लेट्स स्टार्ट फॉर टुडेज सेशन. द फर्स्ट क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन, वी गोना स्टार्ट विद अ वेरी सिंपल जेई मेंस क्वेश्चन. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको 9th स्टैंडर्ड के लेवल का लगेगा ये. लेट्स गो फॉरवर्ड फॉर दैट, ए वेरी सिंपल लेवल वन प्रॉब्लम. लेट मी सी हाउ मेनी ऑफ यू गाइस गिव द राइट आंसर. द फर्स्ट, आप लोग इसको नॉर्मल तरीके से करो, देखते हैं कितने लोग सही आंसर दे पाते हैं. इसका आंसर बताना गाइस, बहुत ही सिंपल है. A player throws a ball upwards with an initial speed of 29.4 meters per second. What max height does the ball rise and after how long does the ball return to the player's hands? Take G is equal to 9.8 meters per second square and neglect air resistance. क्या लगता है इसका आंसर? देखते हैं पहले आंसर कौन देता है. रफीद जी बिल्कुल सही. Hi Rafid, Rashid, what's up? हांजी इंशा खान बताइए. Ritika, it's for both, so don't worry. It's for JEE Advanced also, so don't worry about that. Hi Abhinav, what's up? 44.1. Shubha कह रही है मुझे कि आपका height sir 44.1 meter आ रहा है. क्या बात है Shubha, बहुत बढ़िया. और क्या answer आ रही है? और JEE NEET मुझे कह रहा है कि तीन क्या बच्चे, मुझे बताना एक बार. 44.1 meter बहुत लोगों को आ रहा है, क्या बात है. So बहुत बढ़िया. 44. Okay, MSD कुमार, मैं हिंदी में तो बात कर रहा हूँ देर से. Okay, so 44.1 meter सबको आ रहा है. प्रतीक्षा को भी आ रहा है. 6 seconds आ रहा है. गेमर कह रहा है मुझे टाइम की सर 6 seconds है. बहुत बढ़िया गेमर यार, मुझे अपना असली नाम भी बता देना प्लीज. ठीक है, 44.1 मीटर है और 6 seconds सबको मिल रहा है ये. बहुत बढ़िया, सबने अप्लाई कर दिया फॉर्मूला. नॉर्मल इक्वेशंस ऑफ मोशन को अप्लाई करके इसका आंसर आ जाता है. बिल्कुल सही. एक बार ट्राई कर लेते हैं, जल्दी से कर लेते हैं इसको. ठीक है, इसका मैं क्या करूंगा, एक फॉर्मूला इस चीज से निकालूंगा. इस क्वेश्चन से हम एक फॉर्मूला निकालेंगे टाइम और हाइट दोनों के लिए, ताकि नेक्स्ट टाइम से आप उस फॉर्मूला को डायरेक्टली अप्लाई कर दो. ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं और इसको सॉल्व करते हैं. सो माय डियर स्टूडेंट्स, गेट रेडी, हियर इज द क्वेश्चन. अभी आप यहां पे देख सकते हो, मुझे एक वॉलंटियर चाहिए. मैंने उठाया सुदीप को. सुदीप सर हाय. सो सुदीप, दिस इज सुदीप गुप्ता. ये हमारे सुदीप गुप्ता हैं. सुदीप गुप्ता जी नमस्ते, वेलकम टू द सेशन. सो दिस इज सुदीप. ही थ्रोज द बॉल अपवर्ड बाय 29.4 मीटर्स पर सेकंड स्पीड से. काफी स्ट्रांग है सुदीप सर. और ये पहुंचता है आपके मैक्सिमम हाइट, और मैक्सिमम हाइट में हम सब जानते हैं कि v इज इक्वल टू जीरो है. करेक्ट, हमें फाइंड करना है h, मतलब h मैक्स, मैक्सिमम हाइट इसकी कितनी है. करेक्ट, तो अप्लाई करते हैं फॉर्मूला. थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन आपके पास है, v स्क्वायर माइनस u स्क्वायर इज इक्वल टू 2gh. यहां पे h निकालना है तो हो जाएगा v स्क्वायर माइनस u स्क्वायर डिवाइड बाई 2g. अब यहां पे आपका v स्क्वायर जीरो है तो h विल बी इक्वल टू माइनस u स्क्वायर बाई 2g. माय डियर स्टूडेंट्स, इस फॉर्मूला को अभी नोट डाउन कर लो, क्योंकि जब भी आपको पूछा जाएगा कि मैक्सिमम हाइट कितना है, ये फॉर्मूला डायरेक्टली अप्लाई कर देना, ताकि आप ये दो स्टेप स्किप कर सको. ठीक है, इस फॉर्मूला को डायरेक्टली अप्लाई करना है आपको व्हेन एवर वी टॉक अबाउट मैक्सिमम हाइट. h इज इक्वल टू माइनस यू स्क्वायर बाई 2g. अभी नोट डाउन कर लो, ठीक है, क्योंकि इसके बाद चीजें इजी है. तो h विल बी इक्वल टू माइनस u, आपको दिया है 29.4 इनटू 29.4 और डिवाइड बाई 2 इनटू, ऊपर जा रहा है तो g नेगेटिव होगा, माइनस 9.8. करेक्ट, 9.8 3 टाइम्स 29.4 होता है और ये 2 वन जा, आपको आएगा 2 वन जा 2 फोर जा 0.7. So h will be equal to negative negative बन जाता है positive, 14.7 into 3 बन जाता है आपका 44.1 meters. Correct? तो अगर हमें ये formula याद होता, इतने step में आपका answer आ जाता. Perfect, cool. अब हम क्या करेंगे, अब हम आगे बढ़ते हैं to find out the time of flight. Time of flight का भी एक बहुत easy formula, इसको याद कर लो आप. Total time पूछ रहा है हमें. What is the question? The question is been asked is after how long does the ball return to the player's hands? तो यहां पे हम कह सकते हैं कि यहां से यहां तक और फिर यहां से यहां तक T1 T2 टोटल टाइम पूछा गया हमें, और हम ऑलरेडी जानते हैं कि T1 इज इक्वल टू T2, हम ये ऑलरेडी चीज जानते हैं. करेक्ट, तो हमें अगर हम एक T1 फाइंड कर ले और उसको डबल कर दें तो T2 का आंसर आ जाएगा, दोनों मिला के आंसर आ जाएगा हमें. करेक्ट, तो ये ट्राई करते हैं. ठीक है, तो हम उठाते हैं फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन में विल बी अप्लाइंग ओनली टू दिस पर्टिकुलर केस 1, जब वो ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है. तो वो सिनेरियो उठाते हैं, अगर मैंने अप्लाई किया v इज इक्वल टू u प्लस gt, मुझे क्या आंसर आएगा, यहां पे t1 हो जाएगा. करेक्ट, तो मेरा v जीरो है तो मेरा t क्या हुआ, माइनस u बाई g. माई डियर स्टूडेंट्स, ये फॉर्मूला भी नोट डाउन कर लो अभी, क्योंकि जब भी आपका टाइम ऑफ फ्लाइट पूछा जाता है व्हेन द ऑब्जेक्ट गोज टू इट्स मैक्सिमम हाइट, आपको ये फॉर्मूला डायरेक्टली अप्लाई करना है, इस डेरिवेशन में घुसना है ही नहीं. तो ये दो फॉर्मूलास अभी आप नोट डाउन कर लीजिए व्हेनेवर दे आर आस्किंग अबाउट द मैक्सिमम हाइट. टी इज इक्वल टू माइनस यू बाई जी, याद हो गया, सिंपल. अब ये क्या पूछ रहे हैं,
टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट, तो मैं इसको इंटू टू कर दूंगा क्योंकि टी वन और टी टू दोनों एक ही है ना, तो इक्वल है, तो मैंने लिख दिया माइनस यू बाई जी इंटू टू. सो योर आंसर दैट इज द टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट इज ऑलवेज इक्वल टू माइनस टू यू बाई जी. लिख दिया टी इज इक्वल टू माइनस टू इंटू यू, कितना है आपको यू मिला आपका 20 मीटर पर सेकेंड, 29.4 डिवाइडेड बाई जी कितना है आपका, जी आपका है माइनस 9.8, तो नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल, 9.83 है, आपको आ गया आंसर टी इज इक्वल टू 6 सेकेंड्स. ठीक है, तो अगर आपको ये फॉर्मूला याद है फॉर टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट, आपको कुछ और देखने की जरूरत है ही नहीं, सीधा इस फॉर्मूला से स्टार्ट कर देना. ठीक है, तो इन छोटे छोटे स्टेप्स में आपका पूरा आंसर आ जाएगा. कूल, सो दिस वॉज अ वेरी सिंपल लेवल वन प्रॉब्लम. आई एम प्रीटी श्योर कि 100% ऑफ यू गाइस माइट हैव डन इट. वेरी वेल डन, कांग्रेचुलेशंस. अब हम आगे बढ़ते हैं. ठीक है, आगे बढ़ते एक और सिंपल प्रॉब्लम करते हैं, देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं इसका. ठीक है, ये भी एक लेवल वन प्रॉब्लम है. यहां पे आप अपना अप्लाई करो, जो अभी हमने फॉर्मूलाज नोट डाउन किया उस फॉर्मूलाज को अप्लाई करो यहां पे, देखते हैं कितने फास्ट आप लोग कर पाते हो. ठीक है, तो गाइस लेट्स गो. आई वांट द आंसर टू दिस क्वेश्चन विद इन 10 सेकंड्स. पहले क्वेश्चन के लिए मुझे 10 सेकंड के अंदर आंसर चाहिए, देखते हैं कितना आंसर मिल जाएगा. क्या बात है रोहित जी, बहुत बढ़िया रोहित जी, अगर आप आंसर दे दो उतना काफी है. 80 मिल रहा है, ओके. सुलभा टेल्स मी इट्स 80. प्रेरणा, डेफिनेटली टुडे सेशन इज वेरी हेल्पफुल फॉर नीट completely because these are all basic questions asked in NEET and JEE Mains. 80 आ रहा सबको, बहुत बढ़िया. तो मैं देख सकता हूं कि 10 सेकंड के अंदर बहुत लोगों ने मुझे 80 मीटर आंसर दे दिया, बहुत बहुत बढ़िया गाइस, आई एम सुपर प्राउड. अभी नेक्स्ट 10 सेकंड के अंदर मुझे इसका आंसर देना. फाइंड द हाइट एट द एंड ऑफ 2 सेकंड्स, टाइम दिया हुआ है आपको, जल्दी से फाइंड आउट करो इसका आंसर क्या आ रहा है. सब मुझे कह रहे हैं कि सर इसका आंसर 80 आ रहा है. 80 मतलब पता नहीं घोड़े आ रहे हैं, फिशेस आ रहे हैं, मुर्गे आ रहे हैं, कोई आइडिया नहीं है. आई एम प्रीटी श्योर कि 80 मीटर होगा, करेक्ट. एवरीवन इज लाइक 80 सर, जल्दी से 40 आ रहा है, ओके. गेमर टेल्स मी कि इसका आंसर 40 आ रहा है. श्रुति, यस डेफिनेटली 40. रफीद, ऑसम. सो रफीद टेल्स मी इट्स 40 मीटर्स, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया. थर्ड का आंसर, इसका आंसर देना 10 सेकंड में जल्दी से. सिंपल सा क्वेश्चन है, वेलोसिटी बताओ एग्जैक्टली एट 3 सेकंड्स. इट्स आस्किंग एग्जैक्टली एट 3 सेकंड्स, दैट मींस इट इज आस्किंग इंस्टेंटेनियस स्पीड, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी. 4 सेकंड्स आ रहा है, हे भगवान जल्दी. 3-4 मीटर्स, 40. सुलभा कम ऑन. Sure, Tanya, will definitely do. What is the speed? Speed नहीं आया. 75 meters कहां से आ रही है? 10 आ रहा है दिशु. सर मैं आपको भैया कैसे, अरे बिल्कुल बिल्कुल अभिनव, नो प्रॉब्लम. सी का 30 आ रहा है, कनिष्का कह रही है कि सी का 30 है सर, सी का 30 मीटर पर सेकंड है. चलो ठीक है, देखते हैं आप. कनिष्का ने तीसरा आंसर सही दिया, एक बार देख लेते हैं, जल्दी से कर लेते हैं 10 सेकंड में. ठीक है, फाइंड द मैक्सिमम हाइट रीच्ड. हमें पता है मैक्सिमम हाइट पूछ रहा है, तो क्या चाहिए हमें, हमारे पास एक सिंपल सा इक्वेशन है, h इज इक्वल टू माइनस यू स्क्वायर बाई 2g, करेक्ट. ये हमारे पास इक्वेशन है, इसको अप्लाई करेंगे. सो h विल बी इक्वल टू माइनस यू, कितना है आपका 40, 40 इंटू 40 डिवाइड बाई 2 इंटू माइनस 10, कैंसिल 0, 0, 2 1s are 2 2s are, h इज इक्वल टू 80 मीटर, करेक्ट. तो यहां पे डेरिवेशन की जरूरत नहीं है, छोटा सा एक फॉर्मूला डायरेक्ट डालो और आंसर मिल जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम हाइट पूछा है. मैक्सिमम हाइट जब पूछता है वी जीरो हो जाता है, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन से आपको ये इक्वेशन डायरेक्टली मिलता है, तो इसको याद कर लेना. ठीक है, गुड. मूविंग ऑन टू सेकंड पॉइंट, फाइंड द हाइट एट द एंड ऑफ 2 सेकंड्स. तो जब टाइम दिया हुआ है, अप्लाई करो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ जी टी स्क्वायर. टी कितना है, 2 सेकंड दिया हुआ है, यू 40 है, तो ये 80 हो गया प्लस ये माइनस हो जाएगा, करेक्ट. हाँ, तो माइनस 5 टी स्क्वायर कितना है, टी आपका 2 है तो 4 हो गया, तो आपका आंसर क्या आया, 80 माइनस 20 विच इज नथिंग बट 60 मीटर्स, परफेक्ट. कोई टेंशन है नहीं यहाँ पे. अब आगे बढ़ते हैं फॉर द तीसरा सेकंड, फाइंड द वेलोसिटी एट द एंड ऑफ 3 सेकंड्स. सिंपल, वी इज इक्वल टू यू प्लस जी टी, करेक्ट. वी इज इक्वल टू यू कितना है, 40 माइनस 10 इंटू 3, तो आपका वी आ जाएगा 40 माइनस 30 विच इज नथिंग बट 10, करेक्ट. सिंपल सी बात, सबको आ गया 10. हाँ, यू नो राइट सुलभा, 10 आना चाहिए था, 30 कैसे आ गया बच्चों. ओके okay, कोई बात नहीं. प्रतीक्षा मिल गया आंसर. प्रेरणा, एट व्हाट टाइम डू यू स्टार्ट द क्लास, एवरी डे और एवरी ट्यूसडे थर्सडे सैटरडे. प्रेरणा एट 4 o'clock, ठीक है सर. इंक्लाइन प्रोजेक्टाइल मनोज, इन द नेक्स्ट सेशन व्हेन वी स्टार्ट टुडे, डोंट वरी, करेक्ट. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया. सो सबको 10 मीटर पर सेकंड आ गया. सिंपल तानिया, वेरी गुड. व्हाट इज द डाउट मनोज, प्लीज पुट फॉरवर्ड. ग्रेट, थैंक यू. सो वेरी सिंपल क्वेश्चन गाइस, इट्स अ 9th स्टैंडर्ड प्रॉब्लम. आई एम ओपनली टेलिंग यू, इट्स अ 9th स्टैंडर्ड प्रॉब्लम, 9th स्टैंडर्ड लेवल प्रॉब्लम विच कम्स इन जेई मेंस एंड नीट एंड एवरीवेयर. इट्स वेरी सिंपल प्रॉब्लम, लेट्स मेक इट हार्डर. अब चलते हैं लेवल 2 प्रॉब्लम पे, ठीक है. ये आया आपका लेवल 2,
इसमें मजा आने वाला है। लेकिन अगर आपको टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट का जो फॉर्मूला है अगर आपको याद हो चुका है देन दिस इज गोइंग टू बी सुपर इजी। ठीक है, दिस इज अ लेवल 2 प्रॉब्लम एंड नाउ वी गोना डू बाय आवरसेल्फ। एवरीवन फोकस ऑन द स्क्रीन। आई नो मेनी ऑफ यू गाइस माइट हैव अंडरस्टूड इट ऑलरेडी बट यहां पे ध्यान देना। ठीक है, अब देखते हैं लेवल 2 में कैसे होता है। नाउ व्हाई इज दिस लेवल 2 फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाई इज इट बिट डिफरेंट फ्रॉम द अदर क्वेश्चंस व्हिच वी हैव ऑलरेडी सॉल्वड? दैट इज बिकॉज नाउ द जेई लेवल स्टार्ट। The ball is already at a height of 25 meters. Already, the ball is at a height of 25 meters. Building के ऊपर है, जो 25 meter के ऊपर है. 25 meter का building height. Now I'm standing on the building on the terrace, which is already at 25 meters. Then I throw the ball from here upward. तो मैं building के ऊपर से ball को ऊपर फेंक रहा हूँ. तब क्या हुआ? आपका ball जो है यहाँ से ऊपर जाएगा. मैक्सिमम हाइट रीच करेगा, उसके बाद वहां से फिर नीचे आएगा। अब यह कहा गया कि द बॉल वॉज थ्रोन एट एन इनिशियल वेलोसिटी ऑफ 20 मीटर्स पर सेकेंड। मैक्सिमम हाइट यहां पे v इज इक्वल टू जीरो होगा, हम सब जानते हैं। अब क्या पूछ रहे हैं? ये पूछ रहे हैं फाइंड द टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट। व्हाट इज द टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट? टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट इज द टाइम टेकन बाय द ऑब्जेक्ट टू रीच ग्राउंड। तो वी नीड टू फाइंड द टाइम ड्यूरिंग द अपवर्ड जर्नी ऑफ द बॉल T1, वी नीड टू फाइंड द टाइम ड्यूरिंग द डाउनवर्ड जर्नी ऑफ द बॉल दैट इज T2, एंड वी ऑल्सो नीड टू फाइंड द टाइम टेकन बाय द ऑब्जेक्ट व्हेन इट कम्स फ्रॉम द बिल्डिंग टॉप टू डाउनवर्ड, सो दैट इज नथिंग बट T3। आई एम प्रीटी श्योर कि T1 और T2 तो इक्वल है, लेकिन T2 T3 इक्वल है कि नहीं मुझे पता नहीं, कोई आइडिया नहीं है। गलत भी हो सकता है, सेम भी हो सकता है, कोई आइडिया नहीं है। फाइंड आउट करते हैं ये कौन सा सिनेरियो है। ये मैक्सिमम हाइट वाला सिनेरियो है। इसका टाइम का फॉर्मूला हमें ऑलरेडी पता है, दैट इज टी इज इक्वल टू माइनस यू बाई जी। ये हमने पढ़ लिया ऑलरेडी, कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर मैंने इसको इंटू टू कर दिया मुझे आंसर आ जाएगा दिस एंटायर एरिया का, इस पूरे टाइम टेकन का मेरे को आंसर आ जाएगा। फिर मेरे लिए सिर्फ ये बचेगा, करेक्ट? तो करते हैं, देख लेते हैं अभी आंसर क्या आता है। ठीक है, तो ये आ गया टाइम आपका माइनस 20 इंटू 2 डिवाइडेड बाई माइनस 10, 0 कैंसिल, आपका आता है टाइम इज इक्वल टू 4 सेकेंड्स, करेक्ट? तो ये 4 सेकेंड्स है जब आपका बॉल बिल्डिंग के ऊपर से ऊपर जाता है और बिल्डिंग तक वापस आता है। अब इसके नीचे जाएगा बॉल, तो जब ये बॉल नीचे जाएगा ग्राउंड टच करेगा वो टाइम पता करना है हमें। ठीक है, फ्रॉम द बिल्डिंग हाइट टू द ग्राउंड ये टाइम पता करना है हमें। कैसे करेंगे हम? हमारे पास u आपको दिया हुआ है यहां पे 20 मीटर्स पर सेकेंड जब ये बॉल नीचे की तरफ जा रहा है। ठीक है, मुझे v का कोई अंदाजा नहीं है, हाइट का अंदाजा है, h दिया हुआ है 25 मीटर्स। ठीक है, मुझे निकालना है टाइम। तो टाइम निकालने के लिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा, हमारे पास जो भी फॉर्मूलास है टाइम वाले, पहला है v इज इक्वल टू यू प्लस एटी, वी नहीं पता टाइम नहीं निकल सकता। सेकेंड इक्वेशन है s इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ एटी स्क्वायर, वहां पे वो पता है, s भी पता है, टाइम निकाल सकता हूं, करेक्ट? टाइम निकाल सकता हूं मैं उस इक्वेशन से। हाँ, रूट फाइव प्लस टू आ रहा है, ओ माई गॉड, रूट फाइव प्लस टू आ रहा है, आर यू श्योर? सेकेंड इक्वेशन ठीक है, लेकिन एक बात है, सेकेंड इक्वेशन में आई विल हैव समथिंग कॉल्ड एज टी स्क्वायर वगैरह वगैरह चीजें, करेक्ट? देन आई हैव टू फाइंड आउट द रूट्स, दैट विल बिकम अ लॉन्ग प्रोसेस, सो व्हाट विल आई डू? आई ट्राई टू फाइंड आउट द v by using the third equation of motion, which is nothing but v square minus u square is equal to 2gh. ठीक है, इससे मैं v निकालने की कोशिश करता हूं, तो v square will be equal to u square plus 2gh, जहां पे u कितना हुआ आपका, u दिया हुआ है 20, तो this is 400 plus 2 into, नीचे की तरफ आ रहा है बॉल, तो g positive हुआ, 10 into 25, तो आपका आंसर कितना आया, 900 v square is equal to 900 meters per second. तो v कितना हो गया, 30 meters per second, correct? तो ये easily आ गया। मैं अगर second equation of motion use करता, मेरे पास उस वक्त t है नहीं, तो मुझे square करना पड़ेगा, root निकालना पड़ेगा, then time मिलेगा। अभी मुझे v easily मिल चुका है, मैं इसको उठा के डाल दूंगा हमारी first equation में। v जो हमारा है v plus v is equal to u plus 80। इसमें से time निकलेगा v minus u by g, v कितना है 30 माइनस 20, g कितना है 10, करेक्ट? आंसर क्या आया, 1 मीटर 1 सेकेंड।
तो मतलब यहां से यहां तक का टाइम है 1 सेकेंड. सो टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट कितना हुआ? 4 सेकेंड्स प्लस 1 सेकेंड. सो योर टोटल टाइम बिकम्स 4 + 1, 5 सेकेंड्स. करेक्ट. नाउ फॉर मी इवन दिस इज बिग. दिस इज अगेन अ वेरी लॉन्ग प्रोसेस. पहले वो टाइम निकालो, फिर ये निकालो, फिर ये निकालो. ये काफी बड़ा प्रोसेस है. सही है ना? काफी बड़ा प्रोसेस है. एक काम करते हैं, लेट अस ट्राई टू डू द सेम थिंग बाई यूजिंग द सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन फ्रॉम द स्टार्टिंग. ठीक है, एक बार ट्राई करते हैं. हमारा सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या है बच्चों? हमारा सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन ये कहता है कि एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ जी टी स्क्वायर. इसमें से टी निकालने की कोशिश करते हैं. एक बार ट्राई करते हैं, डायरेक्टली अप्लाई करते हैं. ठीक है, तो इसको अगर मैं पहले इक्वेशन फॉर्म में लिखता हूं, तो एस क्या है? एस आपका है 25 मीटर, ये आपका मीटर. अब मैं इस एस को लूंगा नेगेटिव. क्यों? मेरा बॉल नीचे जा रहा है, ये नीचे का डिस्प्लेसमेंट है. तो यहां पे इन टर्म्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस मैं उसको लूंगा नेगेटिव, क्योंकि ये डिस्प्लेसमेंट डाउनवर्ड हो रहा है. तो मैंने लिया यहां पे -25, यू दिया हुआ है 20, सो 20 इंटू टी प्लस जी नीचे की तरफ है, तो मैंने ले लिया 10, तो मुझे आ जाएगा 5t2. करेक्ट, सिंपल. तो ये मेरा इक्वेशन बन गया. इसको मैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में लिखूंगा, 5t2 प्लस 20t प्लस 25 इज इक्वल टू 0. यहां पे जी बॉल मेरा ऊपर की तरफ जा रहा है, तो जी मेरा नेगेटिव होना चाहिए, तो यहां पे एक स्लाइट चेंज होगा. यहां पे मेरा आंसर आएगा -5t2 और यहां पे मेरा आंसर आएगा -5t2. एक मिनट, हाँ, -5t2 - 20t, my mistake, + 25 हो गया इक्वल टू 0. सही है, -5t2 आया, ये +20t होगा, +25 इक्वल टू 0 हो गया. इसको मैं क्या करूंगा, इसका साइन चेंज कर दूंगा, तो मेरा आंसर आएगा 5t2 - 20t - 25 = 0. तो अभी मैं अप्लाई करूंगा मिडिल टर्म स्प्लिट प्रोसेस. मिडिल टर्म स्प्लिट प्रोसेस मेरे को 20 का बदले आएगा, या तो मैं 5 से डिवाइड कर दूं पहले, तो मेरा आंसर जाएगा t2 - 4t - 5 = 0. करेक्ट, मैंने 5 से पूरे इक्वेशन डिवाइड कर दिया, तो मेरे को ये आंसर आ गया. अब मैं करूंगा मिडिल टर्म स्प्लिट. मिडिल टर्म स्प्लिट कितना ईजी है, t2 - 5 - 1 - 5 = 0. करेक्ट, तो इसमें मेरा आंसर क्या आ जाता है, यहां पे t बचेगा, हाँ, सो t2 - 5t + t - 5 = 0. यहां पे मैंने क्या किया था, मिडिल टर्म स्प्लिट. ये सबने पढ़ा हुआ है 10th में. ठीक है, अब आगे बढ़ेंगे. कॉमन लिया हमने, तो मुझे मिला t - 5 + 1 t - 5 = 0. तो मेरा आंसर आया t + 1 and t - 5 = के रूट्स है. करेक्ट, 5 और -1 इस इक्वेशन के रूट्स है, तो मुझे मिल रहा है t = 5 और t = -1, रूट्स है मेरे. लेकिन t जो है कभी नेगेटिव नहीं हो सकता है, टाइम कभी नेगेटिव नहीं हो सकता है, तो उस रूट का कोई सिग्निफिकेंस है नहीं, तो हमने उठा लिया t = 5 सेकेंड्स. करेक्ट, तो इंस्टेड ऑफ डूइंग दैट प्रोसेस, इफ वी ट्राई आउट डूइंग द मिडिल टर्म स्प्लिट प्रोसेस एंड टेकिंग द सेकेंड इक्वेशन पहले से फ्रॉम द स्टार्टिंग ऑफ दिस क्वेश्चन, तब भी हमको 5 सेकेंड्स ही मिलेगा. ठीक है, सो इट्स योर विश, जो आपको इजी लगती है. अगर बच्चों को मैथमेटिक्स हार्ड लग रहा है यहाँ का, तब आप पहले वाले मेथड से जाना, उसको सॉल्व करना, वो भी 2 मिनट में हो जाएगा. उसके बाद इस मेथड में आ जाना. अगर आपको मैथमेटिक्स इजी लगता है, ये सारे टर्म्स इजी हैं, मुझसे भी तेज कर लोगे आप, तो कर लेना बिल्कुल भी. ये आपका सेकेंड मेथड है इसको करने का. ठीक है, बहुत ही सिंपल सा चीज है. आई एम प्राउड ऑफ एवरीवन हु इज एक्चुअली गिविंग देयर कंप्लीट एफर्ट टू ऑल डू ऑल दिस. गुड जॉब गाइस, बहुत बढ़िया. ठीक है, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट लेवल. तो नेक्स्ट लेवल है काफी अच्छा है, इसका मैं दिखाता हूं. यहां पे ध्यान देना, ये एक level 3 प्रॉब्लम है. तो आई एम प्रीटी श्योर कि एवरीवन इज गोइंग टू बी इंटरेस्टेड, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन जेई मेंस, जेई एडवांस्ड दोनों में आ चुके हैं, और इसके पहले क्वेश्चन नीट में आए थे. तो एवरीवन फोकस हियर, दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम. क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन देख के बहुत लोगों को डर लगेगा, आई एम होपिंग. ठीक है, सो अ बॉल इज थ्रोन वर्टिकली अपवर्ड विद अ स्पीड ऑफ यू. इफ इट्स एट अ सर्टेन हाइट h फॉर 2 टाइम्स t1 एंड t2, फाइंड t1 into t2. यहां पे अभी बहुत लोगों को
जन्नत दिख रही होगी, प्रतीक्षा जन्नत दिख रही है आपको, बताओ जन्नत देखते हैं लक्ष्मी, हाँ एग्जैक्टली जन्नत दिख रही है, करेक्ट, सही है, सबको जन्नत दिख रही होगी यहाँ पे। कि ये क्वेश्चन हो क्या रहा है, क्वेश्चन एक्चुअली है काफी सिंपल, क्वेश्चन ये कहना चाहता है आपको कि सर आपने बॉल को ऊपर फेंका, ऑब्जेक्ट ऊपर गया, यहां तक पहुंचने के लिए T1 लिया टाइम, फिर वो बॉल ऊपर जाके वापस आएगा, उस सेम हाइट में पहुंचने के लिए टाइम लिया T2, तो इस T1 और T2 को मल्टीप्लाई करो और उसका इक्वेशन बताओ, ये पूछा है इसने, करेक्ट। अब इसको करने के दो रास्ते हैं, पहला हम नॉर्मल तरीका देख लेते हैं, मैं करूंगा नहीं, दिखाता हूं मैं आपको। तो इसको करने का एक तरीका पहला कि पहले तो डायग्राम बना दो, तो मैंने कैसे बताया वही पूछ रहा है, ये डायग्राम आपके पास है कि बॉल गया ऊपर इस हाइट तक, जो हाइट है ध्यान देना इसको ध्यान से, ठीक है, इस हाइट तक पहुंचने के लिए उसे लिया टाइम T1 फ्रॉम ग्राउंड टू दिस पॉइंट, ये आपका T1, और अब कह रहे हैं कि उसके बाद यहां से यहां तक पहुंचने का टाइम, सेम हाइट घूम के पहुंचने का टाइम लिया T2। अब मल्टीप्लाई करो T1 इंटू T2 और बताओ उसका आंसर क्या है, T1 इंटू T2 मल्टीप्लाई करो उसका आंसर बताओ क्या है। तो इसको हम नॉर्मल तरीके से करेंगे ना वो ये होगा, ध्यान से देखना इसको, ठीक है। पहले आप पहला इक्वेशन लिखोगे सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन का, पहला इक्वेशन लिखोगे इन टर्म्स ऑफ T1, फिर दूसरा इक्वेशन लिखोगे इन टर्म्स ऑफ T2, फिर सिंस दोनों हाइट कवर्ड सेम है, h और h सेम है, तो क्या करोगे आप दोनों को इक्वेट करोगे, ठीक है। इक्वेट करने के बाद फिर आप उसको अरेंज करोगे, हाफ GT स्क्वायर्स को एक साइड में लाओगे, दूसरे वाले सारे UTs को एक साइड में लाओगे, T2 T1 कैंसिल करोगे, फिर आपको कुछ बचेगा और फाइनली आप एंड अप हो गए यहां पे, जहां पे कटने के बाद ये बच गया इक्वेशन। फिर इस U के इक्वेशन को आप H वाले इक्वेशन में डालोगे, उसके बाद आपको आंसर आएगा T1, फिर काटाबूटी करोगे, फिर आपको आंसर आएगा T1 into T2 is equal to 2HG। देखो ये फॉर्मूला तो सही है, जो फॉर्मूला है वो तो सही है, लेकिन ये काफी लंबा प्रोसेस है और यहां पे गलतियां होने की चांसेस काफी ज्यादा है। और इसी तरीके से ऑलमोस्ट हर एक वीडियो जो आप यूट्यूब पे देखोगे इसी तरीके से किया होगा, लेकिन हमारे पास एक छोटा सा तरीका है जो अप्लाई कर सकते हो अगर आपके पास मैथमेटिक्स का थोड़ा ज्ञान है, ठीक है। अगर आपने मैथमेटिक्स पढ़ी हुई है 10th में 11th में भी पढ़ रहे हो, देन यू विल बी एबल टू डू द ऑल्टरनेटिव इन ए वेरी इजी मैनर, ठीक है। तो एक बार करते हैं, ठीक है। तो वापस जाते हैं, डायग्राम पकड़ते हैं, फिर देखते हैं। तो हमें पता था कि इक्वेशन क्या है, हमारे पास एच का इक्वेशन है यूटी माइनस GT स्क्वायर, सॉरी हाफ GT स्क्वायर। अब बच्चे पूछेंगे सर ये तो प्लस GT स्क्वायर होना चाहिए, नहीं बच्चों, जी का जो नेगेटिव है ना, बॉल ऊपर जा रहा है तो जी का नेगेटिव मैंने पॉजिटिव मतलब नेगेटिव मैंने पहले डाल दिया, इतना ही है, ठीक है। तो एच इज इक्वल टू U2 माइनस हाफ GT स्क्वायर, हमें पता है। इसको मैं अरेंज करता हूं इन अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्या आएगा आंसर, मुझे आएगा माइनस हाफ GT स्क्वायर प्लस UT माइनस H इज इक्वल टू 0। नेगेटिव निकाल देता हूं T स्क्वायर से, तो आ जाएगा हाफ GT स्क्वायर प्लस ये नेगेटिव हो जाएगा, हाँ, माइनस U प्लस H इज इक्वल टू 0। इक्वेशन मिल गया। अगर आप इसको ध्यान से देखोगे ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, सबको पता है ये कैसे लिखते हैं, इसे हम लिखेंगे AX स्क्वायर माइनस BX प्लस C। ये हम सब ने पढ़ा हुआ है 10वीं क्लास में, जब हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ा था, करेक्ट। इसका रूट्स क्या आएगा हमें, AX स्क्वायर माइनस BX प्लस C का रूट्स क्या होता है, X1 X2 ये इसके रूट्स होते हैं, X1 X2 रूट्स होते हैं। रूट्स मतलब क्या होगा, इसको जब मैं मिडिल टर्म स्प्लिट करूंगा या तो सब्स्टिट्यूशन करूंगा या जो भी करूंगा मुझे दो रूट्स आएंगे, X1 और X2, जैसे हमें पिछले वाले क्वेश्चन में आया था T1 और T2 के दो वैल्यूज आए थे 5 और -1, वैसे तो यहां पर मुझे X1 और X2 मिलेगा। अब इस इन रूट्स से खेलते हैं, थोड़ा इन रूट से कुछ खेलते हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखना क्या हो रहा है, ठीक है। तो X1 X2 लिया, कितने लोगों को पता है कि जब मैं दो रूट्स को ऐड करता हूं, X1 प्लस X2 को ऐड करता हूं, वैल्यू क्या आती है, When the two roots are added, the value comes out to be minus b by a. This we all have studied in 10th standard. What is? हाँ, very good. Exactly correct Anita. Very good Lakshmi. सबको पता minus b by a. Correct. दोबारा देखते हैं. When I multiply two products, x1 into x2, क्या मिलता है हमें? C by a. ये भी हमें पता. Correct. ठीक है.
यहां पे इस इक्वेशन के रूट्स क्या है, T1 एंड T2, ठीक है। तो मैंने लिख दिया यहां पे T1, दूसरे कलर से लिखता हूं, रेड से लिख देता हूं, ध्यान देना, T1 इंटू T2 चाहिए मैं, T1 इंटू T2 क्या है, C/A। C क्या है, H। A क्या है, हाफ G। ओके, टू ऊपर जाएगा तो T1 इंटू T2 क्या है, 2H/G। यही था इक्वेशन, यही था, कुछ और तो नहीं था। क्या किया हमने, कुछ किया नहीं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में लिखा, वी नो द रूट्स विल बी C/A, आंसर आ गया, करेक्ट। हलवा रचित, सही में हलवा है, करेक्ट, सबको समझ में आ गया चीज, इजी पीजी लक्ष्मी, करेक्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल वन स्मॉल ऑनेस्ट थिंग आई वॉन्ट टू से, मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि आप लोगों को ये पता होगा मुझे लगा था कि बच्चों को तो पता नहीं होगा, करवाऊं नहीं करवाऊं, लेकिन जैसे मुझे आंसर आ गया कि सर -B/A C/A, तो मुझे लाइक आई एम हैप्पी, लड्डू था ये काफी, जनत दिख गया गेमर, क्या बात, एक बार तालियां हो जाए सबके लिए, एक बार सभी के लिए तालियां हो जाए जिन्होंने इस पर्टिकुलर चीज को अप्रिशिएट किया यार, बहुत बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच गाइज, यू गाइज हैव बीन अमेजिंग, थैंक यू सो मच। हम इतने टोन बड़े लिखे हैं, आई नो राइट रचित, क्या बात है, साउंड इज नॉट कमिंग, आई हैव रिफ्रेश द पेज, ओ मिहिर आई एम रियली सॉरी बेटा, बल्ले बल्ले सर गलत बात नहीं, नहीं दानी जी मजाक कर रहा हूँ, मजाक कर रहा हूँ गाइस, डोंट वरी, आई नो कि एवरी वन ऑफ यू हियर आर कैपेबल, दैट्स अ रीजन व्हाई आई टुक दिस प्रॉब्लम ना, ठीक है, सो गुड जॉब, वेरी वेल डन। तो आगे सबको आंसर, आई होप ऑल ऑफ यू गाइस आर रेडी, और इस फॉर्मूला को नोट डाउन कर लो भाई, इसको अभी नोट डाउन कर लो, क्योंकि ये काफी इंटरेस्टिंग फॉर्मूला है फॉर योर जेई मेन्स एंड जेई एडवांस्ड, इसको नोट डाउन कर लो अभी, मैं अभी आपको एक लेवल 3 प्रॉब्लम दिखाऊंगा जो जेई एडवांस्ड का है, प्लीज उसको करके देखना, ठीक है। T1 into TT is equal to HG, अब जा रहा हूं एक लेवल 3 प्रॉब्लम जो है आपका फ्रॉम जेई एडवांस्ड, देखते कितने लोग कर पाते हैं, जल्दी चलो इसका आंसर बताओ, वो फॉर्मूला अप्लाई करो, फॉर्मूला क्या है, T1 into T2 2H/G, बताओ इसका आंसर क्या है, लेवल 3 प्रॉब्लम, आई नो दानिया मैजिकली आ गया कनिष्ठ, बहुत बढ़िया, ना ना रचित रे नहीं, बिल्कुल नहीं, श्रीकांतन थैंक यू सो मच बेटा, आई नो दीपांशु जस्ट किडिंग, निर्मल नहीं, डाउनवर्ड मोशन नहीं था, अपवर्ड मोशन था वो, 6 seconds, 4, अरे यार फॉर्मूला टिक्स अप्लाई करना है बच्चों, फॉर्मूला टिक्स अप्लाई करना, 4 आ रहा है, नेहल निमृत जी बहुत बढ़िया, मुरारी 8 आ रहा है, टोटल टाइम बता रहे हो क्या बात है, सुलभा 4 seconds, अमेजिंग, ये क्वेश्चन नीट के लिए नहीं है सभा फातिमा, हमने पहले क्वेश्चन करे थे इसी सेम वीडियो में, देख लेने एक बार, वो नीट के लिए थे, 4 seconds, बहुत ही बढ़िया गाइस, आई कुड सी एवरीवन गिविंग द राइट आंसर, सिंपल सा प्रॉब्लम है, T1 दिया है आपको, H दिया है आपको, T2 निकालना है, सो T2 विल बी इक्वल टू व्हाट, 2H/T1G, T1G कितना रेस्पेक्ट है ना, 2 × H क्या हुआ 40, T1 क्या है 2, G क्या है 10, 0022 के आंसर, 4 seconds, बताओ लेवल 3 प्रॉब्लम है, अगर ये फॉर्मूला का ज्ञान नहीं होता बच्चों क्या करते, लंबा प्रोसेस लेते, करेक्ट, तो सिंस ये फॉर्मूला का ज्ञान है आता है, ठीक है, तो वेरी वेल डन, लेवल 3 प्रॉब्लम बहुत बढ़िया, ठीक है। नाउ आई एम गोना गो फॉरवर्ड फॉर द फाइनल क्वेश्चन फॉर टुडे, आई होप ऑल ऑफ यू गाइस हैव बीन एंजॉयिंग टिल नाउ, आई वॉन्ट एवरी वन पीपल हु आर एंजॉयिंग प्लीज गो अहेड एंड हिट दैट लाइक बटन राइट नाउ, देखते हैं कहां तक पहुंचता है आज का लाइक रेशियो, ठीक है, गुड जॉब गाइस, थैंक यू सो मच, यू गाइस आर डूइंग रियली वेल, बल्ले बल्ले टिल नाउ, लेट्स गो फॉरवर्ड फॉर अ फाइनल क्वेश्चन फॉर योर लेवल 3 प्रॉब्लम, ठीक है। बाय द वे अगर नॉर्मल मेथड से करते तो इतना लंबा पड़ता, ये पूरा नॉर्मल मेथड है, ठीक है, और ये आपका छोटा वाला मेथड जो आपने अभी किया, ठीक है, दोनों दिखा दिए मैंने, दोनों आंसर PDF में अवेलेबल है तो कर लेना, ठीक है, लेट्स गो टू द फाइनल क्वेश्चन टुडे, ये आ गया आपका आंसर, और स्टार्टिंग में आज के सेशन में बहुत बच्चे पूछ रहे थे सर रिलेटिव वेलोसिटी का भी थोड़ा ज्ञान दे दो, इस क्वेश्चन में मैं थोड़ा ज्ञान दूंगा रिलेटिव वेलोसिटी के बारे में, देख लेना, ठीक है, ध्यान दो यहां पे, बताओ गाइस इसको नॉर्मल तरीके से करते हैं, पहले नॉर्मल तरीके से करते हैं, देखते हैं इसका क्या आंसर आता है, ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, इवन फॉर योर 9th स्टैंडर्ड जब आप 9th में थे ये इस टाइप का क्वेश्चन था, और उस वक्त ये काफी हार्ड क्वेश्चन हुआ करता था, यहां पे थोड़ा इजी है ये क्योंकि आपने 9th ऑलरेडी पढ़ ली है, अब 11th में हो, देखते हैं कि इसको शॉर्टकट तरीके से हम कर सकते हैं कि नहीं, तो पहले आप लंबे तरीके से करो, कम ऑन गाइस, लेट मी नो रिलेटिव वेलोसिटी इन मृत, awesome, क्या बात है, बहुत बढ़िया, वेट कर रहा हूं कौन पहले आंसर दे रहा है, किसका आंसर पहले आता है, देखते हैं लड़के का कि लड़की का, सुलभा टेल्स मी कि सर टाइम का तो मुझे मिल गया, 4 सेकंड आ रहा है टाइम, बहुत बढ़िया, टाइम आ चुका है तो फिर उनको ये भी आ जाएगा,
वेरी गुड तानिया, वेरी गुड सुलभा, यू आर डूइंग रियली ग्रेट टुडे। आज सुलभा मचा रही है, सुलभा ने बहुत आंसर्स दिए आज, बहुत बढ़िया। आकांक्षा भी सही आंसर दे रही है। निम्रत 4 seconds। ऋतिक प्रोजेक्टाइल मोस्टली नेक्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएगा बच्चे, नेक्स्ट वीक से पक्का, ठीक है। आदित्य 4 seconds। हाइट 80 meters। राहुल हाइट 80 meters, गुड, ठीक है। राहुल कह रहा है कि हाइट 80 meters है। आई एम प्रीटी श्योर कि इज टेलिंग फ्रॉम द ग्राउंड, ग्राउंड से 80 meters है, ठीक है, कि ऊपर से 80 meters, बताना मेरे को। फ्रॉम बिलो राहुल, चलो ठीक है, परफेक्ट। 10 meters and 4 seconds। सात्विक एक बार देख लो। दीक्षा काला 4 seconds, ठीक है, कूल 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 कूल, अंडरस्टूड, कंप्लीटली अंडरस्टूड। सो आई कुड सी दैट मोस्ट ऑफ यू गाइस हैव गॉन थ्रू द नॉर्मल मेथड एंड दे हैव फाउंड इट। मैं आपको नॉर्मल मेथड दिखा देता हूं, फिर मैं शॉर्टकट बताऊंगा, ठीक है। शॉर्टकट इसका होगा थ्रू रिलेटिव वेलोसिटी, एक बार देखते हैं, ठीक है, पहले। ओके, शॉर्टकट मेथड आपका ये है कि एक बिल्डिंग है, बिल्डिंग के ऊपर से एक उठा लिया हमने, आकांक्षा को उठा दिया। सो आकांक्षा इज स्टैंडिंग ऑन द बिल्डिंग, शी थ्रोज डाउन अ स्टोन, ऑसम। आकांक्षा फ्रेंड, लेट मी टेक मुरारी, मुरारी इज स्टैंडिंग डाउन द बिल्डिंग, मुरारी ऑल्सो थ्रोज द स्टोन। ही इज लाइक, आकांक्षा अकेले कैसे फेंक देगी, हम भी फेंकेंगे, ठीक है। तो दोनों स्टोन फेंक रहे हैं। पूछा यह गया है कि किस टाइम पे वो दोनों स्टोन एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, अगर इन दोनों का एम अच्छा है तो कब ये दोनों को मीट करेंगे, करेक्ट, ये क्वेश्चन है। तो हमें बताना है कि वो हाइट क्या है। तो नॉर्मल तरीके में हम टोटल हाइट लेंगे, अज्यूम करेंगे कि वो हाइट एक्स है, तो ये हाइट हो जाएगा 90 - x। फिर हम आगे बढ़ेंगे, विल यूज द सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, एस इज इक्वल यू टी प्लस हाफ जी टी स्क्वायर फॉर बोथ द स्टोन्स। पहले स्टोन के लिए अप्लाई करेंगे तो हमें आएगा ये इक्वेशन, दूसरे स्टोन के लिए अप्लाई करेंगे फिर हमें आएगा ये इक्वेशन। इन दोनों को सब्सटीट्यूशन मेथड से जब करेंगे हमें आंसर आएगा टी इज इक्वल टू 4 seconds, फिर उसको उठा के डालेंगे हम यहां पे, जब हमें आंसर आएगी x इज इक्वल टू 16 meters। सबने ये किया, करेक्ट, हम सबने ये चीज की है 9th में भी, अभी भी हमने यही किया। इसको हम समझते हैं रिलेटिव वेलोसिटी के टर्म्स में कितने इजीली हो सकता है, क्योंकि ये अभी यहां पे स्क्रीन पे ही 2 slides ले चुका है, करेक्ट। आगे बढ़ते हैं, तो गाइस एवरीवन फोकस, देखते हैं कैसे होगा। आई नीड अ वॉलंटियर, आई टेक तानिया एज अ वॉलंटियर, ठीक है। तानिया यू आर द वॉलंटियर। इमेजिन करो कि ऊपर का स्टोन ये है, नीचे वाला स्टोन ये है। नीचे वाले स्टोन का जो वेलोसिटी है यू इज इक्वल टू कितना है वेलोसिटी, 24, ठीक है, 24 meters per second। ऊपर वाले का क्या है, u is equal to 0, पता है इनिशियल वेलोसिटी ऊपर से ड्रॉप किया जा रहा है तो इनिशियल वेलोसिटी 0 है। हम फाइंड करते हैं कि इन दोनों के बीच में रिलेटिव वेलोसिटी कितना है, रिलेटिव वेलोसिटी कितना है। तानिया मैंने उठाया आपको, एंड तानिया इज सिटिंग ऑन दिस, ये हमारी तानिया लंबे बालों वाली तानिया, आई एम होपिंग दैट एटलीस्ट यू हैव लॉन्ग हेयर्स, ठीक है। तो हमारी ये तानिया जो ऊपर बैठे हुए है, किसके, ऊपर वाले बॉल के, ठीक है। तो तानिया ऊपर वाले बॉल को देख रही है, अब नीचे देख रही है तानिया, द लोअर द बॉल विच इज कमिंग अपवर्ड विल लुक लाइक एट व्हाट स्पीड, तानिया को कितने स्पीड में आते हुए लगेगा वो, तानिया को लगेगा कि वो 24 meters per second की स्पीड से आ रहा है, क्योंकि तानिया स्टेशनरी ना, तानिया जीरो पे है, तो तानिया को लगेगा कि वो जो बॉल है नीचे से आ रहा है 24 meters per second। तो रिलेटिव वेलोसिटी कितनी होगी, 24 meters per second। सो व्हेनेवर यू नीड टू फाइंड आउट द रिलेटिव वेलोसिटी और एनीथिंग, यू जस्ट नीड टू कीप योरसेल्फ एट वन पोजीशन, उस पर बैठ जाओ और देखो बॉल तो मस्त तेज से आ रहा है, और किस स्पीड से आ रहा है वो, 24। तो अकॉर्डिंग टू मी, रिलेटिव टू मी, कंपेयर्ड टू मी, द वेलोसिटी ऑफ द बॉल इज 24। मैं जीरो हूं, मैं स्टेशनरी हूं, बॉल आ रहा है 24 पे, तो रिलेटिव वेलोसिटी होगी 24 meters per second। इन दोनों के बीच का रिलेटिव डिस्टेंस कितना है, रिलेटिव डिस्टेंस कितना है, 96 मीटर दिया हुआ है। एक फॉर्मूला को पता ही होगा, रिलेटिव वेलोसिटी इज इक्वल टू रिलेटिव डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव टाइम, टाइम निकालो, रिलेटिव टाइम इज इक्वल टू रिलेटिव डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव वेलोसिटी, 96 / 24, 4 seconds, टाइम मिल गया, टाइम मिल गया। दो इक्वेशन नहीं निकाला, क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं बनाया, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन यूज नहीं किया, 4 seconds मिल गया मुझे। सो विद द हेल्प ऑफ रिलेटिव वेलोसिटी विद इन जस्ट दिस शॉर्ट फ्रेम यू गेट द टाइम एज 4 seconds, करेक्ट। अब ये 4 seconds मिल चुका है,
उसको उठा के डालो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन में, जो आपका है s इज इक्वल टू ut प्लस हाफ gt स्क्वायर। इस इक्वेशन में अगर आप वैल्यू डालोगे आपको आ जाएगा वेलोसिटी, आपको आ जाएगा डिस्टेंस, और डिस्टेंस आपको इसका आंसर मिलेगा 16 मीटर्स फ्रॉम द टॉप, यानी कि फ्रॉम बॉटम आपका होगा 80 मीटर्स। ये आप सॉल्व करेंगे तो आपको आ जाएगा, आई एम नॉट गोना गेट इन दैट, करेक्ट तानिया जी, समझ में आ गया। तो रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट जो है हम डिटेल में पढ़ेंगे इन द अपकमिंग क्लासेस आफ्टर वी हैव डन प्रोजेक्टाइल एंड एवरीथिंग, बट आई होप दिस वॉज वेरी यूजफुल। एज यू सॉ द अदर लॉन्ग मेथड टुक एटलीस्ट टू स्लाइड्स एंड वी वर एबल टू कंप्लीट दिस देन हाफ ऑफ द स्लाइड, इजंट अमेजिंग। बहुत बढ़िया गाइस, कांग्रेचुलेशंस, यू गाइस हैव डन अ ग्रेट जॉब टिल टुडे, यू गाइस आर फिनोमिनली ऑसम, थैंक यू सो मच गाइस फॉर मेकिंग दिस सेशंस एन अमेजिंग एक्सपीरियंस फॉर मी एवरी टाइम, थैंक यू सो मच। नाउ माय डियर स्टूडेंट्स, इफ यू गाइस हैव एंजॉयड दिस सेशन, I want everyone to end this session with a quick balle balle right now on the chat. Ek bar quickly balle balle ho jaye. Maza aa gaya Kiran ji, thank you so much. Ek bar quickly balle balle ho jaye. Thank you so much guys, you are amazing. Balle balle, awesome. Yeh bhi na baat. To agar if you guys are enjoying, I want all of you guys to like the video, share the video among your friends. Let us spread the news that yahan pe quality education mil raha hai. Kahan pe? Vedantu JEE channel pe. ठीक है, तो एक बार कर लेना प्लीज। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। दिस द होमवर्क फॉर यू गाइस, आज का होमवर्क ये है। नाउ दिस होमवर्क इज अ वेरी इजी प्रॉब्लम। एज वंडरफुली बिफोर एवरी सेशन आई गो थ्रू द कमेंट्स ऑफ ऑल द वीडियोस व्हिच हैव टेकन टिल नाउ, आई सी स्टूडेंट्स पुटिंग डाउन द होमवर्क्स, सो आई एम अमेजिंगली, आई एम सो आई एम हैप्पी अबाउट इट। सो आई एम बिलीविंग दैट इसका भी होमवर्क का आंसर मुझे मिल जाएगा इन द कमेंट सेक्शन आफ्टर द सेशन। लेट मी सी हु आंसर्स द क्वेश्चन द फर्स्ट इन द कमेंट। ठीक है, तो नोट डाउन कर लेना बच्चों, ये लेवल टू प्रॉब्लम है, देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं। उसी के साथ इफ इन केस यू गाइस नीड द नोट्स ऑफ दिस सेशन और अदर नोट्स फ्रॉम अदर अदर सेशंस, एवरीथिंग हैपनिंग ऑन यूट्यूब फ्रॉम वेदांतु जेई चैनल, यू नीड टू डाउनलोड द वेदांतु ऐप। और बहुत बच्चे कंफ्यूज थे कि सर हमें वेदांतु ऐप में जाने के बाद पता नहीं क्या करना होता है, बता देता हूं आपको अभी, एक बार देख लेना। तो वेदांतु ऐप में गए, लॉग इन करना है आपको, लॉगिन करने के बाद अपने डिटेल्स डाल के क्लास 10 क्लास 9 जो भी है वो सब डाल के लॉगिन कर देना। प्रोफाइल जैसे अपडेट हो जाता है आपको जाना है स्टडी में, स्टडी में क्लिक किया, आप गए कौन सा चाहिए ऑनलाइन पाठशाला का, क्लिक किया और सारे नोट्स वहां पे अवेलेबल होंगे। ठीक है, एक और बार देख लो, ऐप है वहां पे गए लॉगिन किया, अपडेट किया प्रोफाइल को, प्रोफाइल अपडेट हो गया अपने आप क्विकली 2 सेकंड में। उसके बाद आप गए स्टडी पे, स्टडी पे जाके आपका कोर्स देखा, कौन सा कोर्स है ऑनलाइन पाठशाला कोर्स है, क्लिक किया और डाउनलोड कर दिया नोट्स। ठीक है, तो जो भी है कर लेना, कूल, ओके, ऑसम। उसी के साथ आप सबको पता है कि आज के सेशन मेरे बाद आ रहे हैं पाउल सर, उस गोना टेक ऑन शेप्स ऑफ ऑर्बिटल्स एंड हमारे मोड्स, और हमारे आ रहे हैं कॉम्प्लेक्स नंबर्स हमारे अपने अरविंद सुतार से लेने आ रहे हैं 6 बजे को, तो उनके सेशंस भी अटेंड कर लेना। ठीक है, ओके, सो विद दैट माय डियर स्टूडेंट्स आई एंड द सेशन टुडे। बिफोर एंडिंग आई वांट टू रिमाइंड यू गाइस अगेन, जिन बच्चों को कैलकुलस में डाउट है, इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन में डाउट है, पुलकित सर का छोटा सा सीरीज आने वाला है वेदांतु जेई चैनल पे फ्रॉम 3rd July, दैट इज फ्रॉम टुमारो, चेकआउट कर लेना। उसके अलावा उनका क्लास आने वाला है ऑन द फंक्शंस कॉन्सेप्ट which is going to be there for your 11th and 12th standard both, तो वो भी देख लेना starting from 3rd July. With that, thank you so much guys, it has been an amazing experience for today, you guys rocked, thank you so much Nimrit, it means a lot. Let me know in the comment section below how was today's session and how much did you like it. ठीक है, bye bye, take care guys, until we meet next time, this is Abhishek signing off for today, tada.